गाइस, अगर आपके भी हो रहा है गले में दर्द, खांसी, बलगम, खराश या जुखाम, नाक बहना, कुछ ऐसे सिम्टम्स अगर आपको देखने को मिल रहे हैं तो आप इसमें बेस्ट मेडिसिन ले सकते हैं जो इंग्लिश मेडिसिन हैं, लेकिन काफ़ी अच्छे इसके रिजल्ट देखने को मिलेंगे। पहला जो मेडिसिन आता है वो आता है सुडीन कोल्ड, जिसमें होता है आपका पीसीएम, कैफीन एंड फेनेफ्रिन वगैरह होता है, जो एंटी कोल्ड टैबलेट के रूप में आप इसको यूज़ कर सकते हैं सुबह शाम। दूसरी आपने इसमें टैबलेट लेनी है वो होता है एंटीबायोटिक एजिथ्रोमाइसिन लेना है। अगर 250 लेते हैं तो सुबह शाम लेना है, और 500 लेनी है तो एक टाइम इसमें आप ले सकते हैं। लगभग 3 दिन तक आपने इसको कंटिन्यू यूज़ करना है। थर्ड मेडिसिन ले सकते हैं आप इसमें प्रेडिनिसोलोन आता है ओमनाकोटेल के नाम से, 5 mg 10 mg में आप ले सकते हैं। सुबह शाम आपने मात्र 3 दिन तक ये मेडिसिन लेनी है। तीनों टैबलेट बेस्ट रिजल्ट आपको इसी टैबलेट का मिल जाएगा। काफ़ी अच्छी टैबलेट है, और खांसी ज़्यादा है तो आप कोई भी मस्ट बेस्ट कफ सिरप वगैरह ले सकते हैं। ऐसे ही हेल्थ वाली जानकारी के लिए हमारे मेडिकल जानकारी शॉर्ट्स को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।